रहा नहीं जाता। हेलो दोस्तों, सभी को धनतेरस की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो हम आ चुके हैं, मैं और मेरे दोस्त मिलकर नया मोबाइल लेने के लिए। आपने कौन सा नया मोबाइल लिया कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो हम लोग ले रहे हैं वन प्लस का नोट 5, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। आपने कौन सा मोबाइल लिया इस धनतेरस में, क्या क्या लिया, आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। और मुझे और कौन सा नया मोबाइल ट्राई करना चाहिए वो भी बताइए। तो सभी को हैप्पी धनतेरस, आपका दिन बहुत ज़्यादा शुभ हो और ऐसा पैसा आते रहे। और लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना।